Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. हेलो फ्रेंड, तो आज हमारे पास MI Redmi Note 6 Pro यह हैंडसेट है और इसमें प्रॉब्लम दोस्तों, इसमें हेडफोन जैक जो है, ईयरफोन जैक वो अटक चुका है और उसके वजह से इसकी रिंगर की जो आवाज़ है वो नहीं आ पा रही है। और आप जैसे देख सकते हैं इस तरह का आपको एक सिंबल दिखेगा ऊपर की साइड, जब आप नोटिफिकेशन बार नीचे लोगे तब। तो इसकी वजह से जो है आपकी कॉलिंग में जब आप कॉल करते हो तो आपको स्पीकर ऑन करके बात करनी पड़ती है। उसके जो है यह आपकी माइक भी जो है वर्क नहीं करेगा, स्पीकर ऑन करने के बाद ही आपका माइक जो है वर्क करेगा। तो इसका सॉल्यूशन हम आपको बता देंगे दोस्तों। आपको क्या करना है, यह आप कितना भी वॉश करेंगे या कुछ भी करेंगे या हीट भी करेंगे तो आपका ये प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व नहीं हो पा रहा। तब आपको क्या करना है यह हम आपको पूरी तरह बता देंगे। तो हमने दोस्तों अभी फॉल्ट रिपेयर कर लिया है, क्या हमारा फॉल्ट रिपेयर हुआ या नहीं ये हम देख लेंगे। अगर रिपेयर हुआ है तो हम आपको आगे बता देंगे हमने कैसे रिपेयर किया है और क्या हमने किया है। तो अभी आप हमने मोबाइल को ऑन कर लिया है, अभी हम आपको बता देंगे कि हमारा हेडफोन जैक है जो रिमूव हुआ या नहीं। तो हमने इसको रिपेयर कर लिया है। आप देख सकते हैं आप कोई हेडफोन का जैक यहाँ पर कनेक्ट नहीं है और हमारी जो ऑडियो है बिना विदाउट स्पीकर ऑन किए ही हमारी बात हो जाती है। और हम आपको जो सॉन्ग भी जो है वो प्ले करके बताएंगे कि हमारा रिंगर भी जो है वो बज रहा है या नहीं बज रहा। अभी हमने म्यूजिक प्लेयर ऑन किया है, अभी हम आपको साउंड जो है उसका सुना के दिखेंगे। उसके बाद हम आपको सॉल्यूशन जल्द ही बता देंगे दोस्तों। हम आपको पूरी डिटेल से बता देंगे और अच्छी क्वालिटी के साथ बता देंगे आपको करना क्या है। तो देखिए दोस्तों, ये हमने सॉन्ग बजा दिया है, आप सुन सकते हैं। इस तरह से दोस्तों आपका फॉल्ट जो है वो सॉल्व हो चुका है। तो अब हमने क्या किया है हम आपको ये बता देंगे। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिए, आपको सब समझ में आएगा, अच्छे से समझ में आएगा। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारे बोर्ड है MI Redmi Note 6 Pro, उसका ये बोर्ड है। ये आपको जैक पहले वॉश करना है, अच्छे से क्लीन करना है। उसके बाद जो है सब पॉइंट पर आपको रीडिंग शो कर रही है या नहीं कर रही है ये भी आपको अच्छे से चेक करना है। ये वाले सब इसमें आपको रीडिंग जो है वो चेक करनी होंगी अच्छे से। सभी पॉइंट पर आपको क्या शो कर रहा है वो देखना पड़ेगा दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आपको जो बाजू वाले जो आपको डाइवर्ट दोस्तों रेजिस्टेंस और कैपेसिटर जो दिख रहे हैं वो कहीं शॉर्ट वाटर डैमेज की वजह से शॉर्ट हो जाते हैं। तो आपको अच्छे से वॉश कर लेना है ये वाला एरिया और ये वाला एरिया पूरा आपको अच्छे से वॉश कर लेना है। अगर आपका प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं हो रहा है तो हम आपको एक सोल्यूशन बता देंगे, उससे आपका प्रॉब्लम जो है 101% सॉल्व हो जाएगा दोस्तों। इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये हमारा बोर्ड है दोस्तों। ये वाला जो आपको रजिस्टेंस दिख रहा है वो कैपेसिटर मतलब कैपेसिटर के तरीके दिखेंगे, पर वो रजिस्टेंस है दोस्तों। बस आप इसे रिमूव कर लीजिए, आपका प्रॉब्लम जो है 100% सॉल्व हो जाएगा। हमने यही जो प्रॉब्लम है वो किया है और हमारा प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो चुका है। आप अच्छे से देख सकते हैं एक जो बड़े साइज़ का डायोड लगा हुआ है, उसके बाजू एक छोटा सा रजिस्टेंस है। छोटा रजिस्टेंस ही आपको हटाना है दोस्तों। आपको कैपेसिटर हटाने की या डायोड हटाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ वो रजिस्टेंस हटा दिए, आपका प्रॉब्लम जो है 100% सॉल्व हो जाएगा। ये वाला रजिस्टेंस दोस्तों छोटा है, एकदम माइक्रो है।